अपनी आंखों की हिफाजत करें। और मैं सलाम करता हूं उन नौजवानों पे कि आज पुरफितन दौर में भी अपने जज्बात को कंट्रोल में रखते हैं। ये बात कोई छोटी बात नहीं। रसूलुल्लाह ने फरमाया ना, याती अला नासी ज़मान अस्साबिरु फीहिम अला दीनिही कल काबिद अला जमर, कि एक जमाना आने वाला है जो सब्र करने वाला होगा दीन के ऊपर, ऐसे होगा जैसे उसने जलता हुआ कोयला हाथ में पकड़ा हुआ है। दीन पे चलना आसान नहीं होगा और आज कितना फितना है। लेकिन फिर भी अगर एक नौजवान लड़की कहती है कि जी लोग जो मर्जी है कहते फिरे, आई हैव टू कवर माई हेड, लोगों को मैं अपने बाल नहीं दिखाऊंगी, आई हैव टू कवर माई सेल्फ, मैं निकाब करूंगी,